ये ले चेक करें माशाल्लाह जी, हाय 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 हाय, टोपला ताज डबल नोक। अस्सलाम वालेकुम शौकीन भाइयों, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद है सब भाई ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आज आप भाइयों के लिए एक बहुत ही खूबसूरत और असील मादी लेकर आया हूँ। ठीक है, इंतहाई मुनासिब रेट में, मजबूत जोड़ की मादी है, हल्की चौरस नली है, तोते नोक में, डबल नोक में, टोपले ताज में, वाइट नोक नली, वाइट आंख, मजबूत जोड़ में। ठीक है, नस्ल बनाने वाली चीज़ है। लोकेशन सवाबी कारगोवाल पाकिस्तान। व्हाट्सअप नंबर नोट करें 0306 594 96 51। चेक करें मादी की क्वालिटी आपके सामने भाईजान, बिल्कुल ज़ेरदम मजबूत जोड़ की मादी है। ठीक है, पेस का शौक करें नज़दीक से माशाल्लाह, मुकम्मल तोते पेस में, डबल नोक में। ठीक है जी, चेक करें आंख, चेक करें साफ आंख में, इस तरह भी चेक करें माशाल्लाह, बिल्कुल ज़ेरदम मादी है। ठीक है, बिल्कुल ज़ेरदम, इंतहाई मजबूत जोड़ की। चेक करें माशाल्लाह, हर हिसाब से पूरी है माशाल्लाह जी।